दादा रे, ये कैसी भूत है जो मेरे घर के बगीचे में घूम रही है? अरे बच्ची, मैं कोई भूत नहीं हूँ, मैं तो एक भयंकर चुड़ैल हूँ। अरे रिया बेटा, जल्दी से भागो, नहीं तो ये चुड़ैल तुम्हें उठा कर ले जाएगी। चलो जल्दी से दरवाजा लगा देती हूँ। अरे दादी, वो कौन थी और वो अपने घर के बगीचे में क्या कर रही थी? अरे रिया बेटा, वो एक भयंकर चुड़ैल है और वो रोज सुबह सुबह अपने बोरे में बहुत सारे बकरियों का टांग लेकर निकलती है, जिसे बच्चों को दिखलाकर उन्हें डराती है। अरे हाँ दादी, उसके पास एक बड़ी सी टांग थी। अरे रिया बेटा, उस टांग को तुम्हारे पैर में लगाकर वो तुम्हें ले जाती है। अरे बाप रे, अच्छा हुआ दादी आप सही समय पर आ गई थी, नहीं तो आज मुझे वो ले जाती।